हे गैस, आज हम लोग आए हुए हैं वोल्वो के सर्विस सेंटर में। यहाँ इंडोर एंड आउटडोर का जेट पंप सर्विस करना था। वीआरएफ का नीचे मैंने इंडोर का सर्विसिंग कर दिया है जेट पंप से। अब ऊपर आउटडोर का सर्विस कर रहे हैं। अगर आपको जानना है कि वीआरएफ का आउटडोर का सर्विस करने से हमें क्या क्या ध्यान में रखना है, तो जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। माय चैनल नेम इज़ #HVAC is live।